ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਇਹ 605 ਪੋਸਟਾਂ ਚੋਂ 404 ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਯੁਕਤੀ ਪੱਤਰ ਵੰਡੇ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੌਬਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਅਫਸੋਸਨਾਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਲਿਸਟ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਲਿਸਟ ਹੈ ਵੈਸੇ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਕਈ ਪੇਜਸ ਦੀ ਲਿਸਟ ਹੈਗੀ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਆ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਸਟ ਨੂੰ ਬਰੀਕੀ ਨਾਲ ਦੇਖੋਗੇ, ਇਸ 404 ਵੈਟਰਨਰੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰਸ ਤੇ ਲਾਈਫ ਸਟਾਕ ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 134 ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੇ, ਬਹੁ ਗਿਣਤੀ ਵੈਸੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੇ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੇਜ ਪੂਰਾ ਇਹ ਹੈ, ਤਾਂ 37 ਸਿਰਫ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੇ 37 ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, 37 ਦੀ ਲਿਸਟ ਹੈਗੀ ਆ। ਮੋਟੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਤੇ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਵੀਰ ਭਾਨ, ਵਿਲੇਜ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਕਟਵਾਲ, ਤਹਿਸੀਲ ਇਲੇਵਾ, ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਜੀਂਦ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰਣ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਾ ਜੀ ਚਾਹੜ ਵਾਲਾ, ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ ਸ਼ਾਹਪੁਰਾ ਪਿੰਡ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ। ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਵਿਨੋਦ ਕੁਮਾਰ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਿਲੇਜ ਤੇ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਪੀਰਥਲਾ, ਤਹਿਸੀਲ ਟੋਹਾਣਾ, ਫਤਿਹਾਬਾਦ ਹਰਿਆਣਾ। ਸੁਰੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਨਰਵਾਣੇ ਦਾ। ਮਦਨ ਲਾਲ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਐਲਾਨਾਬਾਦ ਦਾ। ਸ਼ਿਵ ਚੰਦ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਤਹਿਸੀਲ ਡੱਬ ਵਾਲੀ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ। ਲਾਈਕਵਾਈਜ਼ ਈਸ਼ਵਰ ਦੱਤ, ਨਰਵਾਣਾ ਜੀਂਦ ਤੋਂ। ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕੁਮਾਰ, ਪਿੰਡ ਲਹਿਰੀਆਂ, ਹਰਿਆਣਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਸ਼ੋਕ ਕੁਮਾਰ, ਪਟੇਲ ਨਗਰ, ਕੈਥਲ, ਹਰਿਆਣਾ। ਇਹ ਲੰਬੀ ਲਿਸਟ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮੋਟੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਭਾਵ ਆ ਕਿ 404 ਵੈਟਨਰੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰਸ ਐਨੀਮਲ ਹਸਬੈਂਡਰੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 134 ਲਿਟਰਲੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਕਿੰਨੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, 20-25-30% ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਰੱਖੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਇਹ ਖਬਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗਾ, ਮਾਨਸਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਧਰਨੇ ਵਾਸਤੇ, ਆ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਮੇਰੇ ਟਵੀਟ ਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਤੋਂ ਚੱਕ ਕੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੈਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਉਂਦੇ ਸੀ ਬਦਲਾਵ ਬਦਲਾਵ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ PSPCL ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪਾਵਰਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਆ, ਇਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਲਿਸਟਾਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਪਬਲਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ, 75-75 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਤਨਖਾਹ, 50-50 ਹਜ਼ਾਰ ਤਨਖਾਹ, ਸਾਰੇ ਦਿੱਲੀਓਂ ਲਿਆ ਕੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ, ਰਾਘਵ ਚੱਡੇ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਮਹਿਕਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਡੋਮਸਾਈਲ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸਟੇਟਸ, ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਹਰਿਆਣੇ ਅਤੇ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਲੈ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਲੈ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਮਤਲਬ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਡੋਮਿਸਾਈਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਲਾਓ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਸ਼ਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 10ਵੀਂ ਜਾਂ 12ਵੀਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬੇਤਹਾਸ਼ਾ ਨਕਲ ਚੱਲੀ ਹੈ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਖਿਆਲ ਆ ਨਰਵਾਣੇ ਦੇ ਅਤੇ ਜੀਂਦ ਦੇ ਅਤੇ ਹਿਸਾਰ ਦੇ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚੋਂ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ 'ਚੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਊਗੀ? ਔਰ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀ 'ਤੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਵਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਸਾਨੂੰ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਦਿਓ। ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵਾ ਕਿ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਮੁੱਲ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਖਰੀਦ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ। ਔਰ ਉਹਦਾ ਭਗਵੰਤ ਰੋਜ਼ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਉਂਦਾ ਕਿ ਮਗਰਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨੌਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਭੱਜ ਗਏ ਨੇ, ਏਜੰਟਾਂ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰੁਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਸੱਚ ਵੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 16-17 ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਲੜਕੀਆਂ ਅਤੇ ਲੜਕਿਆਂ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ? ਇਹ ਹਰਿਆਣੇ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਭਰਤੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਕੌਣ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਵਾ? ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀ, ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਸ਼ਰਤ ਲਿਖਣੀ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਫਲਾਨੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ, ਇਹਦੇ ਡੋਮਿਸਾਈਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਹੋਵੇਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਬੋਨਾਫਾਈਡੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਣਾ ਪਵੇਗਾ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ 10ਵੀਂ ਜਾਂ 12ਵੀਂ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਦਾ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਇੱਥੇ ਇੰਨੇ ਕੁ ਹਤਾਸ਼ ਅਤੇ ਮਾਯੂਸ ਨੇ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰੇ ਉਦਾਸ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਨਸ਼ੇ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਕਿ ਅਸੀਂ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਨਸ਼ੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਹਲਕੇ 'ਚ 2 ਨੌਜਵਾਨ ਇੱਕੋ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜ਼ਹਿਰ ਓਵਰਡੋਜ਼ ਪੀ ਕੇ ਟੀਕੇ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਨਸਾਂ ਵਿੱਚ, ਹਮੀਰੇ ਅਤੇ
दयालपुर के दरमियान मरे पे नजर आए। मैं उन्होंने घर भी जाके आया, कल उन्हों का भोग है 9 तरीक न दो नौजवान इको जगह के उत्ते, और इस अलावा जेडे बेतहाशा लड़किया के नशे की वीडियोज आईया पंजाब दे विच कि इसलिए असी बदलाव लेके आए कि इसलिए लोगों ने वोटा पाईया कि साडिया नौकरिया पंजाब दियां तुसी हरियाणा ते राजस्थान वाले नूं दिओ ते फिर पंजाब दा की बनेगा। और इत्थे बस नहीं, तुसी हमेशा भुल जाने हो, राज्यसभा बहुत इंपोर्टेंट पोजिशन हुंदी है। इन्हां ने राज्यसभा दियां साडियां सीटां भी जिहड़े संदीप पाठक ते राघव चड्डा ते पता नहीं किहड़े किहड़े बंदियां नूं उत्थे दित्तियां, कोई लब्भा तां नूं राज्यसभा दा मैंबर जदों लोड़ पैंदी पंजाब दी, लोड़ पैंदी एनएसए दा विरोध करन वास्ते किथे ने राज्यसभा दे मैंबर, अज रोज लोड़ पैंदी पंजाब दे विच नशियां दी गल उठाउण वास्ते किथे ने राज्यसभा दे मैंबर, अज लोड़ पवेगी सानू कि गैर पंजाबियां नूं ते बाहरले सूबियां दे नौजवानां नूं तुसीं पंजाब विच नौकरियां क्यों दे रहे हो, किथे राज्यसभा दे मैंबर। और इत्थे बस नहीं, इस तों इलावा जिहड़ियां इंपोर्टेंट पोजिशनज आ रहियां ने, मिसाल दे तौर ते पिछे इन्हां ने रेरा जिहड़ा कि एक एपलेंट अथॉरिटी आ जिहड़ा जिन्ने डिस्प्यूट गमाडा ते पुड्डा दे विचों अराइज हुंदे ने उहदा जिहड़ा मैंबर लाउणा सी उहदा चेयरमैन लाउणा सी केजरीवाल ने अपना एक कोई उत्थों रिटायर्ड शायद एडिशनल चीफ सैकटरी सीगा उत्थे सेवा मुक्त हो चुका दिल्ली चों, उन्हों लिया के रेरा का चेयरमैन लाया, उत्थों ही लिया के रेरा के मैंबर्स लाए ने। और उस तो बाद पंजाब स्टेट एजुकेशन बोर्ड जिहड़ा जिन्हें सानू पढ़ाई करवानी आ, जिन्हें साडे बच्चों नू पंजाबी सिखाउणी, गुरुआं का इतिहास सिखाउणा, बाबा बंदा सिंह बहादुर की जानकारी देनी आ, वह दिल्लियों लिया के कोई बीबी बेदी है उसनू चेयरमैन ला दिता पंजाब स्टेट एजुकेशन बोर्ड का। और हुण बाबा फरीद यूनिवर्सिटी जिहड़ी आ साडी सब तो प्रीमियर यूनिवर्सिटी आ, मेडिकल कॉलेज है, उत्थे जिहड़ा इन्हां ने डॉक्टर राज बहादुर की तोहीन करके तो मिनिस्टर ने कढ़िया सीगा उन्हों हटाने तो बाद इन्होंने हुण जिहड़ा भर्ती किया वाइस चांसलर, इन्हों कोई पंजाब चो चंगा बंदा नहीं लगा। जिहड़ा पैनल बनया सीगा उहदे च पीजीआई का एक हैड ऑफ न्यूकलियर मेडिसिन प्रोफेसर बलजिंदर सिंह, एक शायद सैक्टर 32 चो हॉस्पिटल सीगा डॉक्टर कक्कड़ पंजाब दे रहण वाले, एक पटियाले का कोई एमिनेंट डॉक्टर सीगा, किसी नूं नौकरी नहीं दित्ती ते दिल्लियों लिया के, मैं उहदा नाम ही भुल गया उस बंदे का, वो जिहदा कोई लैण देण नहीं, जिहदा कोई सरोकार नहीं पंजाब दे नाल, उहनूं पंजाब जिहड़ी साडी बाबा फरीद यूनिवर्सिटी आ उत्थे लिया के उहनूं वाइस चांसलर साडे सिर दे उत्ते बिठाता। कि इस लई पंजाबीओ ते आम आदमी दे वर्कर्स नूं पुछणा चाहुंदा, इस लई वोटां पवाईआं साडे तों तुसीं, तुहानूं किसे नूं मौका दित्ता, तुहानूं आ जिहड़ा लख लख रुपए की डायरैक्टर पब्लिक रिलेशन डिपार्टमेंट की तुसीं सोशल मीडिया से सारी गल करना नहीं जाणदे, झाड़ू दे वर्कर्स नूं पुछणा चाहुंदा मैं, तुहाडी वारी कदी नहीं आवेगी, तुसीं सिर्फ जुत्तियां खाण लई ते दरियां चक्कण लई ते पोस्टर लाउण लई तुहानूं रख्या गया वा, एडा भारी वितकरा साडे नौजवानां दे नाल कि सरकार बण गई हुण कोई पुछण वाला ही नहीं गा, और एडा झूठ बोल रहे ने नित दिन। भगवंत सिंह मान इदा फोटोआं ला दिंदा अपनी, एक मिनट ऐ करके, आ पहली गल तो बड़ी एरोगेंट फोटो आ, एक चीफ मिनिस्टर सारे बोर्डा च ला के, मैं कल मानसा जा रहा उसके लिए पंजाब भ्रिष्टाचार मुक्त कर दिता, लै भी अपने दिल ते हथ रख के सहु खा के कही भगवंत सिंह मान कि भ्रिष्टाचार मुक गया पंजाब, बिल्कुल जिन्ना पहला भ्रिष्टाचार से उदनों कोई एक अद्धा गुणा वध होगा घटिया नहीं गा, सारा पूडा गमाडा, कोई चेंज ऑफ लैंड यूज, कोई सर्टिफिकेट लेना, कोई प्रवानगी लेनी, कोई बिल्डर ने काम लेना 100% पुलिस स्टेशन तहसीलों च सारे। और फिर कहते जी असी जाके स्टिंग ऑपरेशन कराया करो, लै मैं माड़ा जा मैं कैमरा लैके SDM के दफ्तर गया से भुलाथाड़े दे, उदन है नहीं सीगा, मैं कहड़ा कोदा कोई चोरी फड़नी सी, मैं सिर्फ लोगों को दसना सीगा कि आ साडे जिहड़े फसलों का नुकसान होया सी पिछली कणक का कि आ साडा मसला, मैं SDM नूं मिलना, SDM हाजिर नहीं गा, मेरे ते FIR दर्ज कराती सी। और किड्डा झूठ बोल रहे पिछले दिन ही, आ किड्डे वड्डे पद्धर दे उत्ते हड़ आए पंजाब दे उत्ते, असीं तां जी कल्ली कल्ली मुर्गी दा कल्ली कल्ली बकरी दा असीं हरजाना देंगे, जिहड़े मगरले हरजाने ने, जिहड़ा साडा उह नरमा तबाह होया मालवे की धरती से गुलाबी सुंडी करके, पिछली कणक पिछला झोना, अखे विसाखी तो पहला ही गुरद्वारियां दी तो लोड़ ही नहीं गई, असीं पहला ही तुहाडे विच पैसे पाते, कित्थे ने पैसे उह सारे। और हुण एक पासे इन्हां दा वित्त मंत्री ते मिनिस्टर्स कही जांदे जी साडे कोल पैसे है नहीं गे, असीं केंद्र नूं 1500 करोड़ रुपए का नुकसान भर के भेजिया वा, तो भगवंत मान कही जांदा इत्थे बैठा उसी कैबिनेट मीटिंग तों बाहर निकल के, सानूं तां पैसा ही बहुत ज्यादा वा, सानूं तां किसे गल दी घाट ही नहीं गी, साडे कोल खजाना भरिया पिया वा, इन्ना दोगलापन सरकार दे विच और एडा झूठ। पर जाके केजरीवाल नूं खड़ा करदे हमने पंजाब को भ्रिष्टाचार मुक्त कर दिया है, और सारे देश विच तुहाडे पैसे दे इश्तिहार लग रहे ने, 750 करोड़ रुपया पंजाब दा बजट रख्या होया मीडिया दी मैनेजमेंट वास्ते, चंडीगढ़
शुरू हो जाओ लेक रोड तो लैके थले सारा चंडीगढ़ मोहाली ट्राई सिटी इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड लख लख डेढ़ डेढ़ लख रुपए का बोर्ड जो रात में जगता वा सारे एयरपोर्टा से फोटो केजरीवाल से भगवंत मान दियां और साडा जहाज इधर हड़ आ रहे ने एक दिन सिर्फ पजामा लबेड़ के उत्थों मुड़ के केजरीवाल नूं लैके कदी कर्नाटका जा रहे जी कदी दिल्ली जा रहे जी मीटिंगा कदी बैंगलोर कर रहे ने मीटिंगा और इत्थे बस नहीं वॉट अबाउट वी आई पी कल्चर तुसीं कहिंदे सी कि जी असीं तां पेंशन आने ते जिहड़े सादे जे रेहड़ियां आलियां नूं असीं मौका देंगे कित्थे गईआं तुहाडीआं रेहड़ियां ते कित्थे गए तुहाडे पेंचर तुसीं मेरा ख्याल तुहाडा हजार बंदे का अमला भगवंत सिंह मान दे परिवार दे कोल और वड्डियां लेक्सस गड्डियां करोड़ रुपए चलो भगवंत मान तो चीफ मिनिस्टर है तो अपनी गल तो मुकर के फिर भी वीआईपी बन सकता वा पर इहदी माता इहदी भैन इहदी धर्मपत्नी सोने दे नाल लद्दियां होईयां सोने नाल लद्दियां इन्हां दे कोल 16 महीनों में इन्ना सोना कित्थों आ गया जी क्योंकि एफिडेविट मैं दिखाया सी तुहानूं उदन भगवंत मान दे एफिडेविट में सिर्फ 9.5 तोले सोना दिखाया गया वा 9.5 तोलों तो 16 महीनों में किलों के हिसाब नाल सोना और एक एक करोड़ रुपए की मुंदरी यह कितों आया थोड़े को विजिलेंस दूजिया दुआले तो बहुत कमाने हो मेरे खिलाफ 51 साल पुराना कट के तुसी माल महकमे का साडे परिवार का अपना तो FIR दर्ज की है कि विजिलेंस थोड़ी भी जांच करेगी कभी हाँ तुम लुको लो बचा लो कटारू चक बचा लो सरबजीत कौर माणुके बचा लो दीप कंबोज बचा लो जगदीप कंबोज बचा लो वो MLA जिन्हें पत्रकार के चपेड़ा मारियां सबको बचाओ बट द क्राइम इज नॉट गोइंग टू बी एबजॉल्वड क्राइम कंटिन्यूज टू बी देयर जिहड़ा कटारू चक ने गुनाह किया उहदियां वीडियोज पब्लिक डोमेन ते सरकार दी फोरेंसिक लैब तो मंजूर शुदा पईआं ने पब्लिक डोमेन च मत समझना कि यह कोई राज जिहड़ा वा कोई यह सदियां चलना यह 2-2.5 साल की खेड है सिर्फ और उस तो बाद राज पलटा होगा राज तब्दील होगा और सबनों अकाउंट देना पवेगा जिदा तुम हूँ साडे पार्टी के आगुआ के मगर चढ़े हुए ना तुहानू भी देना पवेगा सारा मत इदा ही समझते सी पुराने आगू भी असं जिन्ना मर्जी लुट लीए पंजाब नूं कोई पुछण वाला पुछण वाले बैठे ने और पुछया जाएगा सारों पर अज मैं तुहाडे नाल जिहड़ा विशा सीगा आ जिहड़ियां साडे पंजाब दे नौजवानां नाल एडा भारी वितकरा हो रहा और सारियां नौकरियां बाहरले बंदियां नूं दित्तियां जा रहियां ये भगवंत मान नूं इहदे बारे दसना चाहिए लोगों भी क्यों नौकरियां दे रहा वा कौन तेरे तो दवा रहा चीफ मिनिस्टर तू आ कि कौन आ ये तुहानूं आप दसना पवेगा ये लोग जानणगे पुछणगे और जिन्नियां गल्लां पब्लिक डोमेन च ओपोजिशन लेके आउंदी तुसीं किसे गल दा उत्थे जाके जवाब दिंदे और मैनूं दुख मीडिया ते अफसोस बहुत है कि जिहड़ियां गल्लां पुछण वालियां ने मीडिया दे किसी मीडिया ने भगवंत मान नूं ड्रग्स ते क्वेश्चन किया किसी मीडिया ने कहा कि तुसीं गैर पंजाबियों नूं राज्यसभा तो लैके पंजाब दीआं नौकरियां दित्तियां किसी मीडिया ने पूछा कि तुहाडीआं औरतां इन्ना गहने नाल लद्दियां ते सरकारी अमले का दुरइस्तेमाल क्यों कर रहीआं किसी मीडिया ने पूछा कि तुसीं हजारां आदमी सिक्योरिटी ते VIP ते साडे जहाज का इस्तेमाल क्यों कर रहे किसी ने नहीं पूछा सिर्फ एक पास्यों आउंदा जिहड़ी गल उन्हां नूं सिखाई हुंदी मीडिया नूं ताइयों मैं कुछ मीडिया नूं बिकाऊ लेबल किया सारे नूं नहीं बहुत अच्छे 22 के 25 चैनल कट्ठे होए ने मालवे की धरती से मैं उन्होंने नाल हाँ और वह पंजाब के लोगों के नाल ना इस करके मैं उन्होंने नाल हाँ परंतु मैं तुहानूं सब नूं कहना चाहुंदा कि ठीक है असी वोटा पातियां सरकार बनाती पर इन्हां दे झूठे झांसियां च नहीं आना चोणां फिर आउणियां ने समां फिर आवेगा तुहाडे कोल इन्हां दी झूठियां गल्लां ना सुणो ये झूठ बोलण च सोशल मीडिया च प्रचार करन सरकारी पैसे का दुरइस्तेमाल करके एक पब्लिसिटी वाली पार्टी है इस तों अलावा इन्हां दा कुछ नहीं है और मैं तुहाडे जरिए यह पुछना चाहुंदा भगवंत मान नूं कि तेरे कोल कोई जवाब है कि तू पंजाब दे नौजवानां नूं नौकरी क्यों नहीं दे रहा ते हरियाणा ते राजस्थान ते हिमाचल वालियां नूं क्यों दे रहा गल्लां तां होर बहुत ने होर बहुत करन वालियां तुहाडे नाल ताइयों मैं वह बिल लिया रहा सीगा कि हिमाचल और राजस्थान की तर्ज से साडा इत्थे कोई वोटर ना बन सके इत्थे कोई आण के झटपट मालिक ना बन सके लेकिन उस बिल का भी इन्होंने निरादर किया इन्होंने कोई गल नहीं समझी क्योंकि मेरा हिसाब नाल इन्हां नूं पंजाब ते पंजाबियां ते अपनी धरती दे नाल इन्ना प्यार नहीं गा जिन्ना ये दिखाते हैं और इन्हां नूं कंट्रोल करने वाले इन्हां दे आका जिहड़े ने दिल्ली बैठे ने तुहाडा सब का मेरे नाल जुड़न वास्ते धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू।